हेलो दोस्तों, ये देखो अलग अलग टाइप के एनिमल्स। वाह, कितने सुंदर सुंदर हैं। आज इनकी रेस कराएंगे। ये देखो जेबरा, ये चल पड़ा जेबरा। वाह, ये गया गया गया, ये रुक गया। अब देखते हैं किसकी बारी है। ये गाय का बछड़ा, ये गया गया गया। ये वाह, इसको भी यहाँ रख देते। ये यहाँ पहुंच गया। अब बारी ऊँट की। वाह, कितने लंबे लंबे छलांग लगा रहे हैं ऊँट। ये वाह, ये गया। ये येलो कलर का, ये गिर गया। अब देखते हैं ये आगे लोमड़ी। वाह, कितनी सुंदर है। ये चल पड़ी। ये भी ये गई गई गई। इसको यहाँ रख देते हैं। जिराफ। वाह, कितना सुंदर जिराफ है। ये लंबी लंबी छलांग लगाते हुए ये आ गई। ये भी। अब देखते हैं किसकी बारी है। कितने सुंदर सुंदर एनिमल्स हैं। हिरण। वाह, हिरण तो बहुत तेज भागता है। ये सबसे आगे निकल गया। ये देखो, अरे ऊँट को तो चोट लग गई रेस में। ये तो गिर घायल हो गया। ये देखो कितने सुंदर सुंदर हैं। जिराफ, गाय